अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई होप यू ऑल आर गुड। टुडे वी आर गोइंग टू लर्न बायोलॉजी चैप्टर नंबर 2, सॉल्विंग अ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। इन द लास्ट लेक्चर वी डिस्कस अबाउट द ऑब्जर्वेशंस, एक्सपेरिमेंट्स, हाइपोथेसिस एंड वी डिस्कस अबाउट द रिपोर्टिंग द रिजल्ट्स। लाइक वी डिस्कस देयर इज अ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, हाउ वी कैन सॉल्व इट एंड हाउ वी कैन कम टूवर्ड्स अ कंक्लूजन। नाउ आई एम गोइंग टू कंटिन्यू माई लेक्चर आफ्टर द रिपोर्टिंग द रिजल्ट्स एंड आई विल डिस्कस सम एग्जाम्पल्स इन इट, सो योर ऑल द कंफ्यूजन्स विल गो अवे इंशाल्लाह। सो नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट आवर लेक्चर विद द टॉपिक थ्योरी, लॉ एंड प्रिंसिपल। First of all, I'm gonna discuss what we read in the last lecture. We discuss about the observation. If there is any problem, how we can discuss and how we have to first analyze the thing, analyze the problem, how we can observe the problem, and then we write the hypothesis about it. Like we make a general statement about it, what the problem is, what the problem gain and loss, and then we move towards experimentation. Like if we have to prove the hypothesis, we have to make the experimentations. If we do the experimentations and the experimentations are right about the statement, then obviously it will be proved. But if the experiments tell that the given statement of the given problem is wrong, so obviously hypothesis will reject it. If hypothesis accepted and experimentations are done, then we can move towards the reporting the results, which is about that we made our result about the problem, कि ये हमारे पास एक problem थी and how we can move towards the solution. Now move towards the theory, law and principle. इसमें हमारे पास क्या होता है कि when we take a hypothesis is given a repeated exposure to experimentations and is not falsified, it increases the biologist's confidence in hypothesis. Basically when we make a hypothesis about the biological problem and if the hypothesis is correct after the many experimentations, the biologist who gave the hypothesis become more confident because obviously he observed the problem, he made hypothesis, he did so much experimentations, then he came to the result, and last but not the least, this hypothesis become correct and acceptable. So isse jo hai biologists jo hote hain unka confidence build ho jata hai, theek hai. Such well supported hypothesis may be used as basis for formulating further hypothesis which are again proved by the experimentation results. जो हम लोग हाइपोथेसिस जो है जनरेट करते हैं और एक्सपेरिमेंटेशंस के थ्रू वो एक्सेप्ट हो जाती है, तो जो हमारे पास एक वेल सपोर्टेड हाइपोथेसिस होती है ना, हम उसको फॉर्मुलेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है. और फर्दर दोबारा फॉर्मुलेशन में यूज़ करने के बाद हम दोबारा जो है उसको एक्सपेरिमेंटेशंस में डिस्कस कर सकते हैं ताकि जो है उसका एक बेनिफिशियल रिजल्ट आए हमारे पास. The hypothesis that stand the test of time, often tested and never rejected. तो जो hypothesis उस वक्त experimentations में होती है ना, तो उसका उसको आपको accept करना ही करना पड़ता है, उसको आप कभी भी reject नहीं कर सकते because वो already एक approval से pass होकर आई हुई है हमारे पास, ठीक है. तो जो हमारे पास एक approval से pass हुई hypothesis है और जिसको हम reject नहीं कर सकते after tested, तो उसको हम बोलते हैं theory. Theory होती है एक given theory जो कि passed theory होती है, many biology जस्ट मैनी एक्सपेरिमेंटेशन ऑब्जर्वेशन से पास होकर एक एक्सेप्टेड हाइपोथेसिस जो आती है उसको हम कहते हैं थ्योरी. थ्योरी जो है अगर इसको हम लोग मैथ्स में डिस्कस करें और अदर सब्जेक्ट्स में डिस्कस करें तो वहाँ पर भी इसका यही मतलब होता है कि साइंटिस्ट एक थ्योरी जनरेट करते हैं जो कि बहुत एक्सपेरिमेंट से पास होकर आती है और जो कि अप्रूवल की हकदार होती है. बेसिकली उसको अप्रूवल मिल चुका होता है, तो इसलिए आपको जो है वो इतना डीपली चीज़ों को जो है वो करने की ज़रूरत नहीं है, बस यू हैव टू गो टूवर्ड्स द थ्योरी. और यहाँ पर आपने यहाँ पे थ्योरी की डेफिनेशन बहुत अच्छी तरह से याद कर लेने, बिकॉज एवरी डेफिनेशन इन दिस चैप्टर इज़ इम्पॉर्टेंट. फॉर दिस चैप्टर आई मस्ट से यू हैव टू क्लियर योर कॉन्सेप्ट. If your concepts is not clear, you never gonna understand any type of example and any type of topic. आपको पता होना चाहिए कि biological problem कभी भी life में आ जाए, how you can resolve it, ठीक है. Next हमारे पास है, हम theory को discuss करेंगे. A theory is supported by a general deal of evidence.
इसका क्या मतलब है कि हम जब हम थ्योरी की बात करते हैं, जब भी कोई थ्योरी हो, जैसे कि अगर हम कोई लॉ की बात करते हैं, जैसे कि फिजिक्स में है न्यूटन्स लॉ है, ठीक है, हम लोगों ने जैसे एवोगैड्रोस नंबर के बारे में पढ़ा है, सो देयर इज़ अ लॉट ऑफ थिंग्स विच इज़ कंसिस्ट ऑफ अ थ्योरी. थ्योरी का यही मतलब होता है कि आपको एक एविडेंस मिल चुका है. एविडेंस क्या होता है कि वो चीज़ जो आपने प्रैक्टिकली अप्रूव की है, या वो चीज़ जो आपने अपनी आंखों से देखी है, या वो चीज़ जो आपने अपने हाथों से करके देखी है और उसका रिजल्ट जो है वो अप्रूवल की फॉर्म में आया है, उसको हम बोलते हैं ग्रेट डील ऑफ एविडेंस. प्रोडक्टिव थ्योरी कीप्स ऑन सजेस्टिंग न्यू हाइपोथेसिस. अगर हमारे पास थ्योरी प्रोडक्टिव है, यानी कि प्रोडक्टिव का मतलब होता है बेनिफिशियल है, बेनिफिशियल तो ऑब्वियसली होगी ही होगी क्योंकि वो इतने अप्रूवल से पास होके आई है, तो उसका ज़रूर कोई ना कोई बेनिफिट तो होगा हमारे लिए. तो कीप्स ऑन सजेस्टिंग न्यू हाइपोथेसिस एंड सो टेस्टिंग गोज ऑन. जैसे मैं शुरू से ही, इवन आई डिस्कस अबाउट द बायोलॉजी चैप्टर्स, मैंने शुरू से ही बताया है कि साइंस कभी नहीं रुकती. साइंस नेवर स्टॉप्स. साइंस ऑलवेज वर्क, साइंस ऑलवेज ग्रो, साइंस ऑलवेज डू अ लॉट ऑफ वर्क विच यू कांट इवन डिस्क्राइब. इन दिस थिंग वी डिस्कस अबाउट द प्रोडक्टिव थ्योरी. प्रोडक्टिव थ्योरी हमारे पास इसलिए आती है कि वो एक एविडेंशियल फॉर्म में होती है. एंड द सेकेंड थिंग कि अगर ऐसा नहीं है कि हाइपोथेसिस, हमने थ्योरी तो बना ली और हाइपोथेसिस को हम भूल गए और अब दोबारा एक्सपेरिमेंट्स नहीं कर सकते. थ्योरी पर फर्दर भी हमारे पास हाइपोथेसिस जनरेट हो सकते हैं. अगर कोई जैसे कि बहुत, अगर पिछले ज़माने की बात करें या पिछली सेंचुरी की बात करें, तो उसमें कोई चीज़ हमारे पास एक्सपेरिमेंट होकर एक थ्योरी बनी थी, ठीक है. लेकिन अगर हम 2020 की बात करें, तो अब जो है उसमें रिसेंट कोई एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं, तो बेसिकली उसमें क्यों कोई न्यू चेंजेस या कोई न्यू हाइपोथेसिस जनरेट की होगी किसी साइंटिस्ट ने, किसी बायोलॉजिस्ट ने, तो फर्दर हम उसको भी टेस्टिंग के लिए भेजेंगे और इसी थ्योरी में उस हाइपोथेसिस का एडिशन हो जाएगा. थ्योरी ख़त्म नहीं होगी, लेकिन उस थ्योरी के अंदर एडिशन हो जाएगा. इन सब चीज़ों के अंदर एडिशंस होते जाते हैं और फर्दर टेस्टिंग होती जाती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि थ्योरी जो जनरेट हुई थी वो ही ख़त्म हो जाए. वो थ्योरी ज़िंदा रहती है. वो थ्योरी हैज़ टू बी हेयर टू जनरेट न्यू हाइपोथेसिस एंड फर्दर टेस्टिंग गोज ऑन. मैनी बायोलॉजिस्ट टेक इट एज अ चैलेंज एंड एग्जर्ट ग्रेटर एफर्ट्स टू डिसप्रूव द थ्योरी. बहुत से जैसे मैंने आपको बताया, थ्योरी कभी ख़त्म नहीं होती, लेकिन जैसे जैसे न्यू बायोलॉजिस्ट आते जाते हैं, अगर वो इस थ्योरी को पढ़ते हैं, रीड करते हैं, यानी कि अगर कोई 18th सेंचुरी के अंदर कोई थ्योरी बनी थी, लेकिन आज के साइंटिस्ट उसको पढ़ते हैं और वो कहते हैं कि इसमें कोई फॉल्ट्स हैं, क्योंकि उस टाइम में और इस टाइम में बहुत फ़र्क है. मे बी जो उस टाइम पर अप्रूव हो गई थी थ्योरी, वो अब जो है वो अप्रूवल के लायक नहीं है, या उसमें कोई क्लैशेज आ रहे हैं ड्यू टू साइंस, ड्यू टू नॉलेज, ड्यू टू थिंग्स, क्योंकि साइंस तो बदलती रही है, हर सेंचुरी में बदलती रही है. तो अब बायोलॉजिस्ट के पास ये वाला भी जो है वो क्या कहते हैं, राइट होता है कि वो जो है वो इसको डिसप्रूव भी कर सकते हैं, ठीक है, वो इसे डिसएग्री भी कर सकते हैं कि ये थ्योरी ठीक नहीं है, तो हम लोगों को इसमें कुछ एडिशंस करनी चाहिए, या हमने इसमें न्यू हाइपोथेसिस जनरेट करनी है और इस थ्योरी को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाना है जो आजकल की साइंस से रिलेटेड हो, ठीक है. नेक्स्ट है कि इफ़ अ थ्योरी सर्वाइव सच डाउटफुल अप्रोच एंड कंटिन्यूज टू अप्लाई बाय एक्सपेरिमेंटल एविडेंस, इट बिकम लॉ और प्रिंसिपल. हमने भी जितना पढ़ा है बेसिक टॉपिक में, हमने डिस्कस करना था थ्योरी, लॉ एंड प्रिंसिपल. हमने थ्योरी को एक्सप्लेन कर लिया. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस लॉ एंड प्रिंसिपल. लॉ एंड प्रिंसिपल क्या होता है? अभी हमने पढ़ा कि बायोलॉजिस्ट के पास ये राइट होता है कि वो उसको जो है वो डिसप्रूव भी कर सकते हैं थ्योरी को, जो गिवन थ्योरी हमारे पास थी, ठीक है. वो थ्योरी जो कि एक डाउटफुल थ्योरी होती है, ठीक है, और उसके ऊपर आप न्यू एक्सपेरिमेंट्स अप्लाई कर सकते हो, न्यू चीज़ें, हर न्यू हाइपोथेसिस अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, ताकि वो थ्योरी कंटिन्यू रहे लेकिन उसमें चेंजेस आते रहें, ठीक है, और इसमें एक्सपेरिमेंटल एविडेंस भी हमारे पास आता रहे, तो उसको हम बोलते हैं लॉ और प्रिंसिपल. यानी कि गिवन थ्योरी को ही आप जो है वो डाउटफुल अप्रोच में होती है, लेकिन आप उसको जो है वो यानी कि एक्सपेरिमेंटल एविडेंस अप्लाई करके उसको मोर स्ट्रॉन्ग करो, उसको कहते हैं लॉ एंड प्रिंसिपल. दिस इज़ वर्ड द थ्योरी, लॉ एंड प्रिंसिपल. नेक्स्ट है हमारे पास इसी टॉपिक के रिलेटेड कि अगर साइंटिफिक लॉ इज़ अ यूनिफॉर्म और कॉन्स्टेंट ऑफ नेचर, इट इज़ एन इरफ्यूटेबल थ्योरी, ठीक है. इरफ्यूटेबल थ्योरी क्या होती है?
अगर एक साइंटिफिक लॉ है, साइंटिफिक लॉ का क्या मतलब होता है, जो साइंटिफिकली अप्रूव है चीज़, यानी कि कोई लॉ और प्रिंसिपल में हमने ये पढ़ा कोई थ्योरी है और वो रिजेक्ट हुई है और उसके बाद वो लॉ कैसे बना है, तो ये जो एक साइंटिफिक लॉ है वो यूनिफॉर्म होता है। यूनिफॉर्म मतलब ये कॉन्स्टेंट फॉर्म में जा रहा है, ठीक है, कॉन्स्टेंट फॉर्म में नेचर में चल रहा है, उसको हम कहते हैं इरेफ्यूटेबल थ्योरी। इसकी एग्जाम्पल्स क्या हैं, एग्जाम्पल्स ऑफ बायोलॉजिकल लॉज आर हार्डी, वेनबर्ग्स लॉ एंड मेंडल्स लॉ ऑफ इनहेरिटेंस। इसमें हमारे पास टू लॉज आते हैं, एक आते हैं हार्डी वेनबर्ग्स लॉ एंड मेंडल्स लॉ ऑफ इनहेरिटेंस, ठीक है। यहाँ पर हमें लॉज की एक्सप्लेनेशन ही दी गई, लेकिन इफ़ वी हैव टू डिस्कस द हार्डी वेनबर्ग्स लॉ एंड मेंडल्स लॉ, मैं आपको उनकी थोड़ी सी ब्रीफ डिस्क्रिप्शन दे देती हूँ फॉर योर अंडरस्टैंडिंग। हार्डी वेनबर्ग्स लॉ में क्या होता है कि बेसिकली ये हमारे पास जो एक प्रिंसिपल है ये कंसिस्ट करता है इक्विलिब्रियम की स्टेट में। तो जो हेनरी वेनबर्ग इक्विलिब्रियम है, बेसिकली इट इज़ अ प्रिंसिपल विच स्टेटिंग दैट द जेनेटिक वेरिएशन इन अ पॉपुलेशन विल रिमेन कॉन्स्टेंट फ्रॉम वन जनरेशन टू नेक्स्ट जनरेशन इन द एब्सेंस ऑफ डिस्टर्बिंग फैक्टर्स। उसका ये कहना था कि वेरिएशन ऑफ पॉपुलेशन जो है ना वो कॉन्स्टेंट है, यानी कि वो यूनिफॉर्म फॉर्म में जा रही है, और वो यूनिफॉर्म फॉर्म में भी इसलिए जा रही है बाय द एब्सेंस ऑफ डिस्टर्बिंग फैक्टर्स। कोई भी फैक्टर डिस्टर्ब नहीं हो रहा, लेकिन पॉपुलेशन जो है वो कॉन्स्टेंट फॉर्म में जा रही है, ठीक है। दिस वॉज द हार्डी वेनबर्ग्स लॉ, जो कि हमारे पास इरेफ्यूटेबल जो है थ्योरी उससे रिलेटेड है, ठीक है। और हमारे पास जो सेकंड है वो है मेंडल्स लॉ। मेंडल्स लॉ क्या है, मेंडल्स लॉ ऑफ सेग्रीगेशन बेसिकली इसका नाम है, जो इनहेरिटेंस से रिलेटेड है। या फर्दर चैप्टर में मेंडल्स लॉ को डिस्कस करेंगे डिटेल के साथ, इवन हार्डी वेनबर्ग्स लॉ भी है वो नेक्स्ट चैप्टर्स में है, इवन आई गेस 10th ग्रेड में भी है, तो हम उसमें भी डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन बेसिकली आपका इसमें है, तो अगर वो आपसे पूछ भी नहीं एज अ शॉर्ट क्वेश्चन, तो मैंने आपको एक ब्रीफ सी डिस्क्रिप्शन दे दिया इसकी, ठीक है। इसका यह मतलब है कि यू कैन स्टेट इंडिविजुअल्स विच पोजेसेस टू अलील्स एंड अ पेरेंट पोजेसेस ओनली वन अलील टू हिज हर ऑफस्प्रिंग। मेंडल्स लॉ में क्या था कि एक हमारे पास टू अलील्स हैं, ठीक है, जिसमें से एक पेरेंट के पास चला गया, ठीक है। पेरेंट पास इज ओनली वन अलील, टू अलील्स में से पेरेंट जो है वो सिर्फ एक वन अलील को पास करता है, ठीक है, टू हिज हर ऑफस्प्रिंग, ऑफस्प्रिंग के लिए, ठीक है। वो एक अलील को जो है वो ले लेता है, और जिसकी वजह से पोजेसेस आगे जो है वो पास आउट होते हैं। तो यहाँ पर अभी आपको इतनी जो है वो डिस्क्रिप्शन जो है वो इतनी ज़्यादा समझ में नहीं आएगी, नेक्स्ट चैप्टर में आप इसको ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ एक बायोलॉजिकल लॉज के एग्जाम्पल्स दी हुई हैं, तो अब हम लोग ज़रा इसको रिवाइज कर लेते हैं फॉर योर अंडरस्टैंडिंग, बिकॉज आई लव रिवीजन, विदाउट रिवीजन यू कांट गो फर्दर, फॉर मी यू कांट गो फर्दर। Then move towards the next. अगर आप next पे जाते हैं और आपको पिछला नहीं आता है, तो that doesn't mean you are going well. ठीक है, थ्योरी लॉ एंड प्रिंसिपल में हमने ये पढ़ा है कि जो हाइपोथेसिस है विच इज़ अ गिवन रिपीटेड एक्सपोजर टू एक्सपेरिमेंटेशन इज नॉट फॉल्सिफाइड एंड इट इंक्रीजेज बायोलॉजिस्ट कॉन्फिडेंस इन हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस जो कि स्टैंड करती हैं द टेस्ट ऑफ टाइम, ऑफन टेस्टेड एंड नेवर रिजेक्टेड, उनको हम थ्योरी का नाम दे देते हैं, ठीक है। प्रोडक्टिव थ्योरी विच इज कीप्स ऑन सजेस्टिंग न्यू हाइपोथेसिस, सो टेस्टिंग गोज ऑन एंड मैनी बायोलॉजिस्ट टेक इट एज अ चैलेंज एंड एक्सर्ट ग्रेटर एफर्ट्स टू डिसप्रूव द थ्योरी। इफ अ थ्योरी सर्वाइव्स its doubtful approach and continues to apply the experimental evidence, it becomes a law and principle. Now we're going towards the scientific law, which is uniform or constant of nature. It is an irrefutable theory, which is like, and have the given examples of biological laws, which are the Hardy Weinberg's law and the Mendel's law of inheritance. Next topic is data organization and data analysis. हम लोग ऑब्जर्वेशन से आए, हम लोग हाइपोथेसिस से आए, फिर हम लोगों ने एक्सपेरिमेंट्स किए, फिर हम लोगों ने रिजल्ट्स बनाए, फिर हम थ्योरी पे आए, फिर हम लॉ एंड प्रिंसिपल पे आए। अब बेसिक जो काम हमारा आ गया है वो है कैलकुलेशन का। विदाउट द कैलकुलेशन यू कान गो नेक्स्ट। कैलकुलेशन का यही मतलब है, जिस तरह हम लोगों ने ऑब्जर्वेशन में पढ़ा था कि क्वालिटी और क्वांटिटेटिव को डिस्कस किया था। क्वांटिटेटिव में यू टेक द क्वांटिटी ऑफ पेशेंट्स, आपको पता चले कि कितने पेशेंट्स थे जो सफ़र कर रहे थे, और कैलकुलेशन, विदाउट एनी गुड कैलकुलेशन आपका रिजल्ट कभी भी परफेक्ट नहीं आएगा। तो जो चीज़ स्टार्ट में थी वो लास्ट पे भी है, ठीक है, आफ्टर द लॉ, ठीक है। और अगर इसमें फर्दर आपने हाइपोथेसिस जनरेट करनी है, एक्सपेरिमेंट्स जनरेट करने हैं, तो उसके लिए आपको क्या है, एक परफेक्ट किस्म का डाटा ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा, और फिर उसको स्टैटिस्टिकली प्रूव करना पड़ेगा, ठीक है, कि ऐसा था और इतने पेशेंट्स थे तो क्या हमारा रिजल्ट ठीक आया। डाटा ऑर्गेनाइजेशन एंड डाटा एनालिसिस आर द इम्पॉर्टेंट स्टेप्स इन बायोलॉजिकल मैथड।
जितनी भी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं उसके ऊपर बायोलॉजिकल मेथड अप्लाई होता है, उसके लिए आपको डाटा ऑर्गेनाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिकली ये इस चैप्टर में आप जितना भी पढ़ें, बेसिकली पिछले चैप्टर में भी आपने जितना पढ़ा हुआ है लास्ट चैप्टर में, अगर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं, ठीक है, और आप जो है उस चीज़ को अंडरस्टैंड कर रहे हो, यू कैन गो इनटू योर ओन वर्ड्स टू, ठीक है। बेसिकली अगर सब्जेक्ट कोई और होता तो मैं आपको कह रही थी यू कैन यूज़ द लेम लैंग्वेजेस टू, ठीक है, फॉर योर अंडरस्टैंडिंग, आप सिंपल इंग्लिश में भी डिफाइन कर सकते हो। लेकिन जब हम बायोलॉजी की बात करते हैं, बायोलॉजी में आप हमेशा जो है वो बायो के टर्म्स यूज़ करते हैं, ठीक है, वहाँ पर आप जो है वो लेम वर्ड्स या लैंग्वेज यूज़ नहीं कर सकते जैसे आप सिंपल इंग्लिश में लिख सकते हो, ठीक है। तो आपने बायोलॉजी में बायोलॉजी की टर्म्स ज़रूर यूज़ करनी है। अदर देन दैट आप अपने से सेंटेंस बनाकर लिख सकते हैं अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, वरना अगर आपको बायोलॉजी की टर्म्स नहीं आती तो ऑब्वियसली यू कैन गो टूवर्ड्स द क्रैमिंग। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है देन यू कैन गो टूवर्ड्स द क्रैमिंग, इट्स द बेटर ऑप्शन फॉर योर लर्निंग, ठीक है। अब हम डाटा ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे थे, इसमें क्या है, डाटा कैन बी डिफाइंड एज इंफॉर्मेशन सच एज नेम्स, डेट्स एंड वैल्यूज फ्रॉम द ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंटेशन। आपने एक दिन जो है वन डे यू जस्ट फिक्स वन डे दैट ऑन दैट डे यू हैव टू टेक द पेशेंट्स, ठीक है, यू हैव टू टेक द इंफॉर्मेशन एज नेम्स लाइक ऑफ जितने भी पेशेंट्स थे हमारे पास, हमने उनकी इन्फॉर्मेशन ले ली है, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने वैल्यूज़ देख ली हैं कि हम लोगों ने डाटा और वैल्यूज़ देख ली हैं, ठीक है। अब डाटा और वैल्यूज़ कहाँ से देखी हैं, जो हम लोगों ने पिछली ऑब्जर्वेशन की हुई थी, ठीक है। हम वही पेशेंट्स ले लेंगे जिनमें पहले ही ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंटेशन हो चुकी हुई हैं, ठीक है। हम उसी में देख लेंगे कि क्या उनके नेम्स थे, क्या वैल्यूज़ थी, क्या डेट्स थी, सब कुछ, ठीक है। डाटा ऑर्गेनाइज के लिए सबसे पहले आपके पास एक रजिस्टर्ड फॉर्म में हर चीज़ की जो है वो हमें पता होना चाहिए, उसकी वैल्यू पता होनी चाहिए। डाटा ऑर्गेनाइजेशन इन ऑर्डर टू फॉर्मुलेट एंड देन टू टेस्ट हाइपोथेसिस, साइंटिस्ट कलेक्ट एंड ऑर्गेनाइज डाटा। जब आप एक हाइपोथेसिस को फॉर्मुलेट कर लेते हो तो साइंटिस्ट क्या करते हैं, डाटा कलेक्ट कर लेते हैं और फिर उसको ऑर्गेनाइज कर लेते हैं। डाटा कलेक्ट तो आपने कर लिया, जैसे जब आप पेपर स्टार्ट करने लगते हो तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन लिखना स्टार्ट करते हैं आप। सबसे पहले अपना नेम लिखते हो, फिर अपनी क्लास लिखते हो, फिर पेपर जिस सब्जेक्ट का पेपर है उस सब्जेक्ट का नाम लिखते हो। तो चीज़ें तो आपके पास सब हैं उस वक्त, लेकिन ऑर्गेनाइज क्या करना है, आपने करना है अपने ब्रेन से कि एग्जामिनर पे अच्छा इम्पैक्ट पड़े। तो आप सबसे पहले ऊपर मेंशन कर दो कि मेरा नेम ये है और मेरी क्लास ये है, ताकि जो चेकर होगा उसको चेक करने में भी डिफ़िकल्टी फील नहीं होगी। तो डाटा तो है पर उसको ऑर्गेनाइज भी करना है। उसके बाद क्या होगा, पीरियड टू कंडक्टिंग एन एक्सपेरिमेंटल एंड इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अ साइंटिस्ट टू डिस्क्राइब डाटा कलेक्शन मेथड। जब आप एक एक्सपेरिमेंट को सॉल्व कर रहे हो, ठीक है, या एक डाटा एनालाइज कर रहे हो, उसके लिए आप किसी अंडर सुपरविजन करते हो, ठीक है। अगर आप एक लो लेवल पे हो तो यू डू वर्क अंडर द सुपरविजन। अंडर द सुपरविजन काम करने का ये मकसद होता है कि साइंटिस्ट जो है ना वो आपको डिस्क्राइब करते रहते हैं कि डाटा कलेक्शन मेथड जो है वो ऐसे होता है, आपने यूँ करना है, आप ऐसे करें, नेक्स्ट स्टेप इज़ दिस, नेक्स्ट स्टेप इज़ डैट, ठीक है। इट इंश्योर्स द क्वालिटी ऑफ द एक्सपेरिमेंट। डाटा इज ऑर्गेनाइज इन डिफरेंट फॉर्मेट्स लाइक ग्राफिक टेबल्स, फ्लो चार्ट्स, मैप्स एंड डायग्राम्स। अब डाटा ऑर्गेनाइज करने का एक तरीका भी होता है, ठीक है। इन इफ़ यू गाइज लाइक इन द प्रीवियस क्लासेज, इफ़ यू गाइज रीड अबाउट द कंप्यूटर, ठीक है, जो कंप्यूटर यूज़ करते हैं उनको ज़्यादा इस चीज़ का होगा कि ग्राफिक्स टेबल्स, फ्लो चार्ट्स, मैप्स और डायग्राम्स क्या हैं। तो इस फॉर्म में आप डाटा को बेसिकली ऑर्गेनाइज कर सकते हो। बायोलॉजी में मैं आपको सजेस्ट हमेशा ये करूँगी कि जब भी आपने क्वेश्चन सॉल्व करना है, यू मस्ट हैव टू ड्रॉ अ फ्लो चार्ट, यू मस्ट हैव टू। आपने मेरे नोट्स में भी देखा होगा, आई ऑलवेज ड्रॉ फ्लो चार्ट्स, आई ऑलवेज ड्रॉ द टेबल्स, आई ऑलवेज ड्रॉ द डायग्राम्स। आपके बुक में जिस चीज़ से रिलेटेड डायग्राम बनी हुई है ना, वो तो आपने मस्ट बनानी। उसके लिए आप कभी भी एग्जामिनर से ये क्वेश्चन नहीं पूछ सकते कि इसमें डायग्राम ड्रॉ करनी है या नहीं। दैट हैज़ नॉट बी अ क्वेश्चन, एटलीस्ट इन द बायोलॉजी सब्जेक्ट। यू मस्ट हैव टू ड्रॉ डायग्राम, डायग्राम इज मस्ट। जिसने बायोलॉजी चूज़ कर ली उसको डायग्राम ड्रॉ करनी ही आनी चाहिए। उसको पता होना चाहिए हार्ट की क्या शेप है, उसको पता होना चाहिए कि अगर लिवर का क्वेश्चन आए, यू हैव टू ड्रॉ लिवर एंड यू हैव टू ड्रॉ टू
लेबल द पार्ट्स ऑफ द लीवर, ऑलवेज ड्रॉ डायग्राम्स, क्योंकि वो उस चीज़ को रिप्रेजेंट करती है. तो डाटा ऑर्गेनाइज या उसको एनालाइज करने का भी यही तरीका है कि उसको एक परफेक्ट फॉर्म में लिखा जाए ताकि अंडरस्टैंडिंग लेवल स्ट्रॉन्ग हो. डाटा एनालिसिस, नेक्स्ट टॉपिक इज डाटा एनालिसिस. डाटा एनालिसिस इज नेसेसरी टू प्रूव और डिसप्रूव अ हाइपोथेसिस बाय एक्सपेरिमेंटेशन. इट इज डन थ्रू द एप्लीकेशन ऑफ स्टैटिस्टिकली मैथड, डैट इज रेशियो एंड प्रोपोर्शन. इसमें उन्होंने क्या कहा, अगर एक हाइपोथेसिस एक्सपेरिमेंटेशन से हमने उसको प्रूव या डिसप्रूव करना है, तो इसके लिए हमें एक एप्लीकेशन स्टैटिस्टिकली मैथड से जो है बेसिकली उसको प्रूव करना है कि इतना हमारे पास डाटा था, इतने पेशेंट्स से हमने लिए, इतने पेशेंट्स में से इतने में से जो है वो इन्फेक्टेड थे इस डिजीज़ की वजह से, फिर उसको मल्टीप्लाई करेंगे. ये भी हम सारा मैथड आगे डिस्कस करते हैं. When a relationship between two numbers, for example a and b, is expressed in the terms of quotient a by b, it is called the ratio of one number to the other. रेशो डिफाइन करने के लिए क्या मेथड होता है सॉरी, इफ़ वी टेक द टू नंबर्स, हमने यहाँ टू नंबर्स ले लिए हैं या टू अल्फाबेट्स ले लिए ए एंड बी, तो इसको रेशो फाइंड आउट करने के लिए ए डिवाइडेड बाई बी हो जाएगा. जो भी नंबर होगा हम उसको डिवाइड कर देंगे सेकेंड नंबर के साथ, तो हमारे पास रेशो आ जाएगी. रेशो मे बी एक्सप्रेस बाई पुटिंग अ डिवीजन और कॉलन मार्क बिटवीन द नंबर्स. आपने हमेशा मैथ्स में देखा होगा कि हमेशा रेशो के जो साइन होते हैं वो कैसे होते हैं. जिस जो भी चीज़ डिवीजन में होगी ए बाई बी है, देन इज इक्वल्स टू, यू कैन राइट ए, देन यू राइट कॉलन एंड देन यू राइट बी. ए बाई बी को रेशो में लिखने का मेथड होता है ए रेशो बी. ठीक है, यू कैन यूज़ कॉलन, यू कैन यूज़ द वर्ड रेशो टू. ठीक है, कि आप बहुत प्रीवियस क्लासेस में आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो आई डोंट थिंक सो कि ये किसी को शायद ना पता हो, बट जिसको नहीं भी पता मैंने उसका भी पॉइंट क्लियर कर दिया होगा, आई होप सो. रेशो बिटवीन 50 मलेरियल पेशेंट्स एंड 150 नॉर्मल पर्सन इज 1/3. ओके, यहाँ पर आपने देखा होगा कि मैंने लिखा हुआ है रेशो बिटवीन 50 मलेरियल पेशेंट्स. हमने एक दिन डिसाइड कर लेते हैं, ठीक है, सपोज कर ले हमने आज का दिन डिसाइड कर लिया. आज के दिन में क्या है, हमारे पास पेशेंट्स आए हैं, 200 पेशेंट्स आए हैं हमारे पास. ठीक है, उसमें से क्या है, 50 मलेरियल पेशेंट्स आ गए हमारे पास, और जो 150 है ना हमारे पास वो नॉर्मल पर्सन है, उनको मलेरिया का कोई इफेक्ट नहीं हुआ, मलेरिया ने उनको बाइट नहीं किया, वो बिल्कुल नॉर्मल और हेल्थी पर्सन है. आपने यहाँ देखा होगा कि मैंने यहाँ मलेरिया पेशेंट को कट किया, वो सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए किया था मैंने कि आपने ये बात याद रखनी है, अगर आप एक भी कॉन्क्लियर लिखने में गलती करते हैं तो आपका रिजल्ट कभी भी ठीक नहीं आएगा. तो आपने देख लेना है एक बार कि कितने पेशेंट्स थे जिनको मलेरिया के पेशेंट्स हैं, और कौन है जो नॉर्मल पर्सन है, उनको मलेरिया ने बाइट नहीं किया या उनको मलेरिया की जो है वो डिजीज़ नहीं है. तो अब आपने क्या करना है, उन्होंने कहा रेशो निकालनी है, तो रेशो कैसे निकालेंगे, 50 कर लेंगे आप, 50 रेशो 150. तो आप इसको 50 के ही टेबल से अगर आप डिवाइड करते तो क्या आएगा, 51s are 50 and 53s are 150. 1:3 is the answer. So it's the simplest method you can solve the data analysis by putting the ratio values. ठीक है, ये हमारा था data organization and data analysis. इससे पहले हमने पढ़ा है theory, law and principle, and then we discussed the data organization and data analysis. प्लीज़ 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 लर्न द डेफिनेशंस, गो टूवर्ड्स द एग्जाम्पल. और अगर किसी भी टॉपिक में कोई भी हमारे पास जो है वो डायग्राम है, यू मस्ट हैव टू ड्रॉ अ डायग्राम. ठीक है, थ्योरी लॉ एंड प्रिंसिपल का आपको पता चल गया है, ठीक है, डाटा ऑर्गेनाइजेशन एनालिसिस का भी पता चल गया. अब इसमें फर्दर प्रोपोर्शंस आते हैं डाटा एनालिसिस में, अब हम वो डिस्कस करते हैं कि प्रोपोर्शन किसको कहते हैं. प्रोपोर्शन, इसमें भी रेशो आती है लेकिन प्रोपोर्शन की फॉर्म में, जैसे एलिमेंट होता है लेकिन वो कंपाउंड की फॉर्म में भी आता है, इसी तरह रेशो प्रोपोर्शन की फॉर्म में आती है. यानी कि रेशो जहाँ 2 digits में होती है, प्रोपोर्शन वहाँ 4 digits में हो जाती है. प्रोपोर्शन मीन्स टू ज्वाइन 2 equal ratios बाय साइनिंग ऑफ इक्वालिटी. यहाँ पे आप 4 आप अल्फ़ाबेट्स 4 digits कुछ भी ले सकते हैं, यहाँ पे नंबर्स ले सकते हैं, उनके दरमियान में रेशो होगी, लेकिन बेसिकली 2 digits के बिटवीन में क्या होगा, इक्वल का साइन. टू डिस्क्राइब दिस इज द प्रोपोर्शन, ए रेशो बी इज इक्वल्स टू सी रेशो डी, मीन्स ए रेशो बी प्रोपोर्शन सी रेशो डी. अ बायोलॉजिस्ट कैन कैलकुलेट हाउ मेनी बर्ड्स विल गेट मलेरिया व्हेन ही अलाउज इन्फेक्टेड मॉस्किटोज टू बाइट 100 हेल्दी स्पैरोज. जिसमें से हमारे पास जो है 14 हैं वो इन्फेक्टेड हैं, टोटल 20 हैं.
हमारे पास उन्होंने क्या कहा है, बायोलॉजिस्ट ने कैलकुलेट करना है कि कितने बर्ड्स जो थे उनको मलेरिया हुआ है और कितने जो है वो नहीं हुए, ठीक है। टू बाइट हेल्दी 100 हेल्दी स्पैरोस, 14 हम लोग फर्स्ट रेशो ले लेते हैं। इसमें उन्होंने हमें क्या बताया, 14 जो हैं हमारे पास इन्फेक्टेड है 20 में से, तो हम क्या करेंगे, 14 आउट ऑफ 20 हमारे पास फर्स्ट रेशो आ गई है, ठीक है। सेकेंड रेशो है एक्स इंटू 100। उन्होंने हमें कहा है कि इन्फेक्टेड मॉस्किटोज़ जो थे, इन्फेक्टेड मॉस्किटोज़ हमें नहीं पता इन्फेक्टेड मॉस्किटोज़ कितने थे। इस पूरी हमारे पास एक एग्जाम्पल में हमें उन्होंने दो चीज़ें बताई हैं, इन्फेक्टेड मॉस्किटोज़ ने बाइट किया 100 हेल्दी स्पैरोज़ को, और दूसरा केस हमारे पास है कि 14 स्पैरोज़ जो हैं वो इन्फेक्टेड हो गई हैं 20 में से, यानी कि 20 हेल्दी स्पैरोज़ थी और इन्फेक्टेड 14 है। इस केस में हमें 14 भी पता इन्फेक्टेड है, 20 भी पता हेल्दी है, लेकिन ऊपर वाले केस में हमें नहीं पता कि इन्फेक्टेड मॉस्किटोज कितनी थी लेकिन 100 हेल्दी थी। तो हम इसलिए यहाँ पे अज्यूम कर लेते हैं एक्स से, ठीक है, एक्स रेशो 100। अब एक्स हमने फाइंड आउट करना है कि इन्फेक्टेड कितनी थी, हाउ मैनी आउट ऑफ 100। एक्स एक्स रेशो को डिवीजन की फॉर्म में भी आप सॉल्व कर सकते हैं, तो एक्स डिवाइडेड बाई 100 इज इक्वल्स टू 14 डिवाइडेड बाई 20 आ जाएगा, ठीक है। रेशियो को आप डिवीजन में भी लिख सकते हैं, आपने प्रोपोर्शन सॉल्व करना है तो यू हैव टू राइट इन द फॉर्म ऑफ प्रोपोर्शन। आपने एक्स तो क्या होगा, ये इंटरचेंज हो जाएंगी, आपस में एक्सचेंज हो जाएंगी, एक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा 20 के साथ और 100 मल्टीप्लाई हो जाएगा 14 के साथ। आप एक्स जो है एक्स एक साइड पे आ जाएगा क्योंकि हमने एक्स फाइंड आउट करना है, 100 मल्टीप्लाई बाय 14 आ जाएगा और डिवाइडेड बाय हो जाएगा 20, क्योंकि 20 जो वहाँ मल्टीप्लाई हो रहा था वो ऑपोजिट से आकर डिवाइड हो जाता है। तो जब हम 100 इंटू 14 करेंगे और डिवाइडेड बाय 20 करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 70। एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, 70। इट्स वेरी ईजी, जिसको प्रोपोर्शन और रेशियो का पता है वो आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता है, ठीक है। बेसिक मेथड क्या है, अगर सिंपल रेशियो है यू जस्ट हैव टू डिवाइड सिंपली, और यू कैन मल्टीप्लाई यू कैन डिवाइड विद द टेबल। अगर 15 और जैसे हमने 150 किया था उसमें क्या था, 50 एंड द सेकेंड थिंग, अगर हम 50 को डिवाइड करें 150 के साथ तो हमारे पास 50 के टेबल में 3 150 आता है, ठीक है। ये हमारे पास हो गया डाटा एनालिसिस। फिर हमने प्रोपोर्शन को किया, जिसमें प्रोपोर्शन में हमेशा यू हैव टू टेक टू इक्वल रेशियोज विद द इक्वालिटी साइन एंड देन टेक द अदर रेशियो। फिर उसमें हमारे पास एक एग्जांपल ली हमने हमेशा एक, अगर हमारे पास एक चीज़ हमें या एक सिनेरियो बना के दिया हुआ, यू हैव टू राइट फर्स्ट डाटा कि हमारे पास डाटा में ये चीज़ें हैं, और फिर हम लोगों ने सिम्टमाइज बताने उसके कि अच्छा इसमें से इसको हो गया था तो ये इतने हैं और ये इतने हैं। तो हमेशा यू हैव टू राइट इन द रेशियो फॉर्म, रेशियो फॉर्म में जितना अच्छा लिखेंगे तो यू कैन अंडरस्टैंड वेरी वेल। फिर इस तरह हमने एक्स निकालना था, एक्स हमारे पास 70 आया और हमें पता चला कि इन्फेक्टेड पर्सन जो थे वो 70 थे आउट ऑफ हेल्दी बर्ड्स। अब हम लोग डिस्कस करते हैं क्या कि इट मीन्स 70 आउट ऑफ 100 स्पैरोज गेट मलेरिया। 100 में से उन्होंने क्या बताया, 100 जो थी वो हेल्दी थी, तो हमें पता चला कि जो 70 थी उसमें से वो इन्फेक्टेड थी, यानी कि उनको मलेरिया हुआ हुआ था। लास्ट बट नॉट द लीस्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर इज मैथमेटिक्स एज एन इंटीग्रल पार्ट, एंड वी विल डिस्कस द एग्जाम्पल ऑफ इट। बायोलॉजिस्ट मैथड ऑल्सो इन्वॉल्व द यूज ऑफ अप्लाइड मैथमेटिक्स टू सॉल्व बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स। मेजर बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स इन विच नॉलेज ऑफ मैथमेटिक्स इज यूज इंक्लूड जीन फाइंडिंग, प्रोटीन स्ट्रक्चर एंड प्रोटीन प्रोटीन इंटरेक्शंस। बायोलॉजिस्ट क्या करते हैं, बेसिकली वो मैथमेटिक्स को अप्लाई कर रहे हैं ना बायोलॉजिकल प्रॉब्लम यूज़ करने का। डाटा एनालिसिस में आपने अभी देखा रेशियो निकाल रहे हैं, टेबल्स के साथ मल्टीप्लाई हो रहे हैं, डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग किसकी नॉलेज यूज़ कर रहे हैं, मैथ्स की बेसिकली नॉलेज। इसमें हमारे पास अगर हम मैथ्स की नॉलेज को फर्दर भी बायोलॉजी में यूज़ करना चाहें तो वो जीन फाइंडिंग में यूज़ हो सकती है, प्रोटीन स्ट्रक्चर में, प्रोटीन प्रोटीन इंटरेक्शंस में भी यूज़ हो सकती है। सो जैसे हमने स्टार्ट में ब्रांचेस में पढ़ा था बायो फिजिक्स, बायो केमिस्ट्री, बायो मैथमेटिक्स, तो हैंस चैप्टर वाइज आप जो है इन चीज़ों को प्रूव कर सकते हैं कि वाकई में ये चीज़ जो उन्होंने ब्रांचेस या इन रिलेशनशिप बायोलॉजी के साथ लिखा है तो वो प्रूव भी हो रहा है कि हमारी ज़िंदगी में साइंस अकेला ही नहीं काम कर रहा, लेकिन उसके साथ अदर सब्जेक्ट्स हैं तो ये सब कुछ चल रहा है। अगर ये ना हो तो हम कभी भी कॉन्क्लूजन या रिजल्ट की तरफ नहीं पहुँच सकते किसी भी चीज़ की।
इसमें एग्जाम्पल क्या दी हुई है, बायो इन्फॉर्मेटिक्स रेफर्स टू द कंप्यूटेशनल एंड स्टैटिस्टिकली टेक्निक्स फॉर द एनालिसिस ऑफ द बायोलॉजिकल डाटा। बायोलॉजिकल डाटा के एनालिसिस निकालने के लिए आप जो है वो कंप्यूटेशनल या बायो इन्फॉर्मेटिक्स की स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स की तरफ जाते हो, ठीक है। इसका हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो बुक के लास्ट में हमारे पास जो शॉर्ट क्वेश्चन हैं वो हैं डिफ्रेंशिएट बिटवीन थ्योरी एंड लॉ। आपको पता होना चाहिए कि थ्योरी क्या होती है और लॉ क्या होता है। थ्योरी क्या होती है कि वो हाइपोथेसिस जो अप्रूव हो चुकी हुई है और उसको रिजेक्ट नहीं किया गया और अब जो है वो एक उसकी अपनी एक वैल्यू बन चुकी हुई है, उसको थ्योरी कहते हैं। और वही थ्योरी अगर आगे फर्दर हमारे पास उसके अंदर न्यू हाइपोथेसिस जनरेट हुई हैं और न्यू एक्सपेरिमेंट्स उस पर अप्लाई हुए हैं, उस थ्योरी के अंदर ही उसके चेंजेस हुए हैं थ्योरी के, क्योंकि उसमें हम लोगों ने न्यू हाइपोथेसिस डाल दिए, क्योंकि साइंस चेंज डे बाय डे, तो जो हमारे पास न्यू रिजल्ट आता है उसका हम बोलते हैं लॉ और प्रिंसिपल, ठीक है। आपको इसमें डिफरेंस पता होना चाहिए। सेकेंड क्वेश्चन इज क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशंस आर बेटर इन बायोलॉजिकल मेथड हाउ। हमने क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशंस पढ़ी थी। ऑब्जर्वेशंस क्या हैं बेसिकली, जैसे हमने पढ़ा था कि मेल्टिंग पॉइंट जो है वो मेल्टिंग पॉइंट ऑफ वाटर इज मोर देन द सॉरी बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर इज मोर देन द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ वाटर मेल्टिंग सॉरी फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर हमारे पास क्या होता है 100 डिग्री सेंटीग्रेड और फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है 0 डिग्री सेंटीग्रेड। तो हमें इससे क्या पता चला कि 100 ज़्यादा है, क्योंकि जब हम वाटर को बॉयल करते हैं तो उसकी जो है वो उसका मेल्टिंग पॉइंट जो है उस वक्त यानी कि बॉइलिंग पॉइंट वो ज़्यादा हो जाता है और जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो तो 0 है। तो आपको इसी से पता चल रहा है कि वाटर इज मोर देन द बॉइलिंग पॉइंट इज मोर देन द फ्रीजिंग पॉइंट। तो जब तक हम क्वांटिटी को नहीं डिस्कस करते तब तक हमें कैसे पता चलेगा, उसने तो हमें एक स्टेटमेंट दे दिया है लेकिन वो स्टेटमेंट को प्रूफ भी तो करना है ना। तो प्रूफ करने के लिए हम क्वांटिटी की तरफ जाते हैं कि हमें पता होना चाहिए कि उसकी क्वांटिटी तो ठीक आई है कि नहीं। इसी तरह अगर हम लोग जैसे हम दो बैग्स ले लेते हैं, ठीक है, उसके अंदर हम एप्पल्स डाल देते हैं, हम सिर्फ एक आइडियलाइज कर लेते हैं कि ये वाली जो है लाइक जो मेरे राइट हैंड में है ये इसमें इस शॉपर में या इस बैग में एप्पल ज़्यादा हैं एज़ कम्पेयर टू द लेफ्ट हैंड। अब उसने तो एक स्टेटमेंट दे दी लेकिन हम कैसे बिलीव कर लें, हम लोगों ने बिलीव कैसे करना है क्वांटिटी को डिस्कस करके कि अगर इसके इसके राइट हैंड में 9 एप्पल्स हैं और इसके जो लेफ्ट हैंड है उसके अंदर 2 एप्पल्स हैं तो 9 और 2 में कितना डिफरेंस है। तब हमें पता चला कि ओ द स्टेटमेंट इज करेक्ट कि उसमें राइट हैंड में ज़्यादा एप्पल्स हैं एज कम्पेयर टू द लेफ्ट हैंड। तो जब तक आप ऑब्जर्वेशन में एक्सपेरिमेंटेशंस में हाइपोथेसिस में डाटा एनालिसिस में डाटा ऑर्गेनाइजेशन में अगर आपका डाटा स्ट्रांग नहीं है ना, क्वांटिटी स्ट्रांग नहीं है ना, तो यू कांट गो फर्दर, आपका रिजल्ट कभी भी ठीक नहीं आएगा, ठीक है। तो आपने जो है इसमें आपको आप कभी भी इसको अकेले सॉल्व नहीं कर सकते, ऑब्वियसली आपको बहुत सारे प्रोसेसेस पास होना पड़ता है, देन यू कैन अंडरस्टैंड वेरी वेल। सो वी आर फिनिश दिस लेक्चर अल्हम्दुलिल्लाह। इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस चैप्टर इज़ वेरी इजी बेसिकली इफ़ यू हैव क्लियर कट माइंड इन योर ब्रेन। तो अगर इफ़ यू हैव एनी टाइप ऑफ क्वेश्चन अबाउट दिस चैप्टर अबाउट द प्रीवियस चैप्टर यू कैन आस्क मी फ्रीली frankly in the comment box I will definitely reply you about it, theek hai, because my main thing is to provide a basic and a very beneficial knowledge about the chapter, not about the chapter but about the whole thing. मेरा बेसिक कॉन्सेप्ट जो मैं शुरू से बता रही हूँ कि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए, क्रैमिंग तो कोई भी कर लेता है, तो हमने क्रैमिंग से नहीं चलना, हमने कॉन्सेप्ट से चलना, क्योंकि जो कॉन्सेप्ट से चलता है ना उसकी आगे फर्दर लाइफ बहुत ईजी रहती है, ठीक है। तो आपने अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने, इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी, ठीक है। ओके, थैंक यू सो मच, बेस्ट ऑफ लक, अल्लाह हाफिज़।